ये निसान अल्टीमा है। बार बार ये फ्यूज़ ख़राब कर देते हैं। फ्यूज़ लगाते हैं तो शॉर्ट होता है, गाड़ी बंद हो जाता है। तो इसमें कहाँ पे मसला है और किस तरह आपने इसको डायग्नोस करना है। तो सबसे पहले हमने इसको, ये फ्यूज़ बार बार फ्यूज़ हो जाता है, तो शॉर्ट को ट्रेस करने के लिए आसान तरीका है। ये देख सकते हैं आप, ये फ्यूज़ अभी बिल्कुल उड़ गया है, क्योंकि फ्यूज़ जब लगाता है 5 मिनट के अंदर गाड़ी स्टार्ट होता है तो उड़ जाता है। तो इसका आसान तरीका क्या है कि आपका नुकसान ना हो और फ्यूज़ बार बार चेंज ना करना पड़े। तो ये इंडिकेटर का बल्ब मैंने ले लिया है। इसका एक सिरा फ्यूज़ के इस तरफ लगाया है, एक सिरा फ्यूज़ के इस तरफ लगाया है। तो कभी भी, अभी ये फ्यूज़ शॉर्ट है, उड़ा हुआ है, तो अभी हम इंजन में जो वायरिंग है उसको हिलाएंगे और देखेंगे कि कहाँ पे शॉर्ट है। जैसे ही शॉर्ट आएगा ये बल्ब ग्लो होएगा। ठीक है, ये बहुत आसान तरीका है बार बार फ्यूज़ उड़ने से बचने के लिए, और ये आसान तरीका है इसका। तो अभी हम बाहर से देखते हैं, वायर को हिलाते हैं। ये इंजन की वायरिंग है। इसका जो कॉमन फॉल्ट आता है, ये पाइप नहीं है एसी का पाइप। यहाँ पे मेरे को थोड़ा इसमें डाउट आ गया, यहाँ पे ये ब्लैक हो गया, ये वायर इसके ऊपर था, इस वजह से ये शायद फ्यूज़ उड़ाता है। तो इसको चेक करने के लिए हम इसको इसके साथ ऐसे थोड़ा टच करके उधर बल्ब को चेक करते हैं। अब चेक करो वहाँ बल्ब। हाँ, तो यहाँ पे ये शॉर्ट हो रहा है। जैसे ही प्रेस करते हैं उधर लाइट ऑन हो जाता है। तो ये अब देख सकते हैं बल्ब ऑन हो जाता है जैसे वहाँ से वायर वो हिलाता है। तो ये शॉर्ट इस तरह आपने ट्रेस करना है शॉर्ट को, बहुत आसान तरीके से। कोई नुकसान नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो इस तरह गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था। इसका प्रॉब्लम यहाँ है, यहाँ बस टेप लगाओ अच्छे तरीके से। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसको खोल दिया। ये इस तरह आसानी से आपने ट्रेस करना है फॉल्ट को। बार बार फ्यूज़ उड़ने से बचाने के लिए ये बहुत ही आसान तरीका है। ये पाइप के साथ टच हो रहा था, वाइब्रेशन के साथ, तो यहाँ पे वाइब्रेशन पाइप के साथ ऐसा हो रहा था, तो ये पूरा मसला कर रहा था। ओके, यहाँ पे येलो जो वायर है, ये अब इसको हटाते हैं। रिपेयर कर दिया है वायर को। ये फ्यूज़ हुआ है, फ्यूज़ हुआ है। ये देखो, ये देख सकते हैं, ये फ्यूज़ हुआ है। ये बार बार फ्यूज़ हो रहा था, तो मैंने इसके साथ ये जुगाड़ किया। ये एक वायर यहाँ लगाया, एक वायर यहाँ लगाया। ठीक है, तो इस तरह इंजन का लाइट भी आ रहा है। क्यों लाइट में इतना करंट आ सकता है कि गाड़ी को स्टार्ट कर सकता है।
ये हाई एम्पायर का बल्ब लगा हुआ है, तो जैसे ये निकलेगा गाड़ी बंद होएगा। गाड़ी बंद हो गया। तो अभी फ्यूज़ को लगाने के बाद इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल फिक्स हो गया है।